हेलो दोस्तों, वेलकम टू एग्जामिस्टा। एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है ये आपके लिए। जो टाइपिंग देने के लिए जा रहे हैं उनके पास काफ़ी डाउट थे कि इसको एक्सप्लेन करो फॉर्मूला जो इन्होंने यूज़ किया है डीडीए वालों ने स्पीड कैलकुलेट करने के लिए उसको। और ये था कि स्पेस काउंट होगा कि नहीं होगा एज अ की स्ट्रोक्स, उसके बारे में बात करेंगे। ये डाउट था कुछ। 100% एक्यूरेसी चाहिए कि नहीं चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। और की स्ट्रोक्स कितने चाहिए क्वालिफाई करने के लिए, और एरो की और बैक स्पेस अलाउ है कि नहीं है करेक्शन करने के लिए, इस चीज़ के बारे में बात करेंगे। और कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स मैं दूंगा आपको अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे, ताकि आपको थोड़ी हेल्प मिले और आप जो है अपना जो तैयारी है उसको और अच्छा कर पाओ। राइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं टाइपिंग स्पीड कैलकुलेशन के फॉर्मूले की। तो ये है फॉर्मूला जो उन्होंने दिया है डीडीए ने। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये फॉर्मूला जो है ये ग्रॉस की स्टोक्स टाइप्ड डिवाइड बाय 5। तो यहाँ से हमारा जो निकल के आएगा ये आएगा हमारा वर्ड, क्योंकि हमारा जो 5 की स्टोक्स था वो एक वर्ड के लिए काउंट किया था उन्होंने नोटिफिकेशन में। अगर आप फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा। और इनकरेक्ट वर्ड्स टाइप्ड मल्टीप्लाई बाय 10, और इसको पूरे को डिवाइड किया है इन्होंने टाइम टेकन इन मिनट्स। तो हमारा जो फॉर्मूला इन्होंने एक्सप्लेन किया है आप यहाँ पे देख सकते हो। इन्होंने माना है कि मान लो की स्टोक्स जो है टाइप किया हो 1850 1850, और इनकरेक्ट वर्ड अगर आपने 5 टाइप किए हैं 10 मिनट में, तो आप देखो यहाँ पे इसको अगर आप डिवाइड करोगे 1815 को 5 से, तो यहाँ पे आप कंक्लूजन में आप देख सकते हो। ठीक है, 1850 को आप 5 से डिवाइड करोगे तो 370 वर्ड्स आएंगे। और अगर आप 5 को इनकरेक्ट वर्ड्स को 10 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो 50 हो जाएंगे। तो अगर आप माइनस करो तो कितना रह जाएगा, 320 वर्ड्स। उसको 10 से डिवाइड करोगे तो क्या निकल के आएगा, 32 वर्ड पर मिनट। तो यहाँ पे आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाओगे क्योंकि आपकी स्पीड जो है 35 से कम है। ठीक है, और भी मैंने दो चार जो अलग अलग एरर हैं वो लेके आप इसको क्लैरिफाई करने की कोशिश करी है आप लोगों को। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने 1850 की स्ट्रोक्स ही लिए हैं जो कि 370 वर्ड्स के इक्वल होंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो। और इसको 2 और मान लो हमने हमारे 2 एरर हो गए, तो आप यहाँ पे देखो इसको 20 से 2 से 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 20 हो जाएगा, तो 20 लेस होगा यहाँ पे। और इसको 10 से डिवाइड करेंगे तो हमारा 35 की स्पीड निकल के आएगा। ऐसे ही अगर आपका 6 एरर है तो आपका स्पीड जो आएगा 31 आएगा। और ऐसे ही आप अगर 3 एरर है तो आपका जो स्पीड निकल के आएगा वो 34 आएगा। तो क्या कंक्लूड कर सकते हैं हम इससे, आप सीधा सीधा देखो जितने एरर हैं उतने से स्पीड माइनस हो रही है। आप यहाँ पे सीधा देखो, अगर आप यहाँ पे कंक्लूजन में देखो, अगर 370 वर्ड्स अगर हम 1850 की स्ट्रोक्स करते हैं, 5 से डिवाइड करते हैं तो 370 की हमारे वर्ड्स आ जाएंगे। इसको अगर हम 10 से डिवाइड करेंगे तो हमारी स्पीड कितनी निकल जाएगी, 37। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे 37 स्पीड निकल जाएगी। तो आप देखो कि जितने एरर हैं, ठीक है, उतने से ही स्पीड कम हो रही है। जैसे कि यहाँ पे एरर अगर 5 है तो अब 5 से सीधे सीधे स्पीड कम हो रही है, 37 से 32 हो रही है। यहाँ पे अगर 2 है एरर तो आप देखो देखो यहाँ पे देखो 37 से 35 हो रही है। यहाँ पे 6 है तो 37 से 31 हो रही है। तो आप सीधा सीधा ये देखो कि आपकी जो स्पीड है ओवरऑल वो 1 से रिड्यूस हो जा रही है। आप जितने एरर कर रहे हो वो जो है आपकी ओवरऑल स्पीड को ही कम कर दे रहा है। ठीक है, यहाँ पे आपकी वन मिस्टेक जो है, वन एरर जो है, वो आपके 10 वर्ड्स को खत्म कर दे रहा है। ठीक है, 10 वर्ड्स को नेगेटिव कर दे रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि आप इसको ऐसे ही लो कि आपका एक एरर आपका 1 वर्ड पर मिनट आपका कम कर देगा। राइट, आई होप आपको समझ आ रहा होगा, आपको और क्लियर हो गया होगा ये फॉर्मूला कैसे काम कर रहा है। ठीक है, बाकी आगे बात करते हैं। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा ये। आगे बात करते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि कैंडिडेट्स के डाउट हैं यहाँ पे कि स्पेस जो है वो काउंट होगा एज अ की स्ट्रोक्स की नहीं होगा। यस होगा, क्योंकि उन्होंने ग्रॉस की स्ट्रोक्स की बात करी है, और ग्रॉस की स्ट्रोक्स में जो है स्पेस काउंट होता है। राइट, तो ठीक है, इसका आंसर आपको मिल गया होगा। 100% एक्यूरेसी चाहिए कि नहीं चाहिए, नहीं 100% एक्यूरेसी नहीं चाहिए, लेकिन आपको थोड़ा ध्यान देना है जो मैं बोलने जा रहा हूं। लेकिन अगर आपने 1750 की स्ट्रोक्स टाइप किए और उसमें आपका 100% एक्यूरेसी नहीं आया, करने मतलब आपको कम से कम 370 की स्ट्रोक्स जो है, माफ कीजिए 1750 की स्ट्रोक्स जो है उसको 100% एक्यूरेसी से टाइप करना है, तभी आप क्वालिफाई करोगे। आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, ये 14वां पॉइंट मैंने लिखा है, 14th पॉइंट यहाँ पे स्क्रीनशॉट जो है ये मैंने नोटिफिकेशन से ही निकाला है। ठीक है, और आपको इसका भी यहाँ पे आंसर मिलेगा कि आपको बैक स्पेस और एरो कीज अलाउड है यूज करने की नहीं। यस अलाउड है, यहाँ पे आप पढ़ो।
यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि ईच इनकरेक्ट वर्ड हाईलाइटेड इन रेड, ठीक है, विल बी ट्रीटेड एज वन मिस्टेक एंड विल बी पेनलाइज्ड 10 टाइम्स फॉर 10 मिनट्स। तो आप सीधा सीधा देखो कि जो 10 टाइम्स 10 मिनट्स में कर रहा है, इसका मतलब सीधा सीधा 1 वर्ड पर मिनट आपका कम ही हो रहा है, ठीक है, वही मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया। और ठीक है, और यहाँ पे यही चीज लिखी हुई है कि एक्सप्लेन इन द इवैल्यूएशन क्राइटेरिया मेंशन्ड इन पैरा 6, जो मैं पहले आपको दिखाया, और इनकरेक्ट वर्ड्स विल बी इग्नोर्ड, विल नॉट नन ऑफ, माफ कीजिए, नन ऑफ द इनकरेक्ट वर्ड्स विल बी इग्नोर्ड। कहने मतलब आपको बिल्कुल भी रिलैक्सेशन नहीं मिलेगी इनकरेक्ट वर्ड्स की, ठीक है, आपका जो है डिडक्शन होगा, आपका जो फाइनल ग्रॉस की स्ट्रोक्स आएंगे उसमें से डिडक्ट होगा, और मैंने दिखाया आपको कैसे डिडक्ट होने वाला है। ठीक है, मान लो जैसे एग्जांपल के थ्रू मैं बताता हूं, अगर इन्होंने बोला होगा कि बोलते कि 97% एक्यूरेसी चाहिए, 98% एक्यूरेसी चाहिए, तो क्या होता है कि मानो आपको 1750 की स्ट्रोक्स टाइप करने हैं, तो एसएससी सीएचएसएल वगैरह के एग्जाम में क्या होता है कि वहां पे 95% एक्यूरेसी चाहिए होती है। तो अगर 1750 की स्ट्रोक्स आपको टाइप करने हैं, और अगर आपने 10-15 उसमें लास्ट के 10-5 वर्ड अगर आपके छूट जाते हैं, तो वो जो छूटे हुए वर्ड्स होते हैं वो एज एन एरर काउंट करके आप क्वालिफाई कर जाते हो। ठीक है, सीएचएसएल की बात कर रहा हूं मैं आप यहाँ पे आपसे, ठीक है, तो वहां पे क्वालिफाई कर जाता है क्योंकि वहां पे एरर ऑफ परसेंटेज अलाउड होता है, लेकिन यहाँ पे अलाउड नहीं है। यहाँ पे अगर एक भी आपने वर्ड गलत किया तो आपका 10 टाइम्स रिजेक्ट होगा। तो कहने का मतलब आपका 1750 तो आपको 100% एक्यूरेसी से टाइप करना ही करना है, ठीक है, तो आप ये चीज देखो, ठीक है, तो आपको होपफुली मुझे आप समझ आ गया होगा आप लोगों को जो मैं बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, और आप यहाँ पे लिखा हुआ देखो कि बैक स्पेस and arrow keys to fix incorrect words within typed text that is being highlighted in red, ठीक है, वो आपको अलाउड है, ठीक है, कैंडिडेट्स एडवाइज्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको अलाउड है। इनकरेक्ट वर्ड को जैसे ही आप करेक्ट करोगे तो वो रेड से ग्रीन में हो जाएगा, राइट। तो ये है आपके क्वेश्चंस के आंसर जो आपको काफी टाइम से डाउट था, ठीक है। 1750 आपको जो की स्ट्रोक्स है वो 100% एक्यूरेसी के साथ करने हैं, ये बात ध्यान रखिए। आपको 100% एक्यूरेसी नहीं चाहिए, लेकिन कम से कम आपको अपने 35 की स्पीड निकालने के लिए 1750 की स्ट्रोक्स चाहिए ही चाहिए 100% एक्यूरेसी के साथ, राइट। आगे बात करते हैं, अगली स्लाइड के लिए चलते हैं। तो ये है कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो मेरी तरफ से है, इससे आपको काफी हेल्प मिलने वाली है। कैसे? पहले तो आपको कीबोर्ड चेक करना है, ऑब्वियसली प्रॉपरली काम कर रहा है नहीं कर रहा, शिफ्ट उसका स्पेस एरो की वगैरह काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ये चेक करना है। और जैसे ही आप स्टार्ट करते हो उसको आप स्टार्टिंग में टाइपिंग करने के लिए आपका जैसे ही पैसेज आता है, आपको स्टार्टिंग के 30-40 सेकंड जो है आराम से टाइप करना है, क्योंकि हड़बड़ी में क्या होता है जो स्पीड जो है स्टार्टिंग से कम होने लग जाती है। तो आपको क्या करना है कि कुछ टाइम आपको कम स्लोली स्टार्ट करना है, जितना आपका स्पीड है, मान लो आपको 50 की स्पीड है, 45 की, 40 की है, तो आपको थोड़ा स्लो स्टार्ट करना ताकि आपके जो फिंगर्स हैं वो प्रॉपर सेट हो जाए स्टार्टिंग में 1 मिनट में। आपको 10 मिनट टाइप करना है, तो अगर आप स्टार्टिंग के 40-45 सेकंड दे देते हो उसको, तो आपका थोड़ा जो वो है ना, मतलब आप थोड़ा फेमिलियर हो जाओगे और यूज्ड हो जाओगे और अपना थोड़ा स्पीड आगे जाके बढ़ा लोगे, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको एरर नहीं करना, अगर स्टार्टिंग में एरर कर दोगे तो प्रॉब्लम ज्यादा बढ़ जाएगी आपके लिए। और लास्ट जब देखते रहना, आपको अपना टाइम देखते रहना है, जो टाइमर वहां पे राइट हैंड में टॉप में मिलेगा आपको, उसको देखते रहना है, और लास्ट के जैसे ही 3-4 सेकंड बचते हैं आपको टाइपिंग करनी बंद कर देनी है। क्यों? क्योंकि कई बार होता है कि लास्ट में क्या होता है 1 सेकंड 2 सेकंड रहता है और लगता है कि चलो टाइप कर देते हैं, एक दो वर्ड तो और हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पे आपको 2-3 सेकंड पहले छोड़ देना है। क्यों? क्योंकि आपका एक वर्ड जैसे ही गलत हुआ आपकी 10 टाइम्स पनिशमेंट मिलने वाली है और आपका सीधा सीधा 1 वर्ड पर मिनट स्पीड जो है वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि आप जो टाइपिंग स्पीड है, मतलब अपना टाइपिंग कंप्लीट जैसे ही करने वाले हो, खत्म होने वाला है, वैसे ही आप 3-4 सेकंड पहले आप छोड़ दो उसको टाइप करना। और आपको मिनिमम मेरे हिसाब से अगर आपको 35 की स्पीड निकालनी है 100% एक्यूरेसी के साथ, तो आप 40 वर्ड पर मिनट तो कम से कम लेके जाओ, क्योंकि 4-5 वर्ड पर मिनट जो है ऊपर नीचे हो जाता है एग्जाम हॉल में। एक तो प्रेशर होता है, ऊपर से कीबोर्ड कैसा मिले आपको, कैसा नहीं मिले आपको नहीं पता, हार्ड मिल जाए सॉफ्ट मिल जाए, तो उस चीज के लिए थोड़ा टू बी ऑन सेफर साइड आपको जो है अपनी स्पीड ज्यादा लेके जानी है। और जैसे ही मॉक टेस्ट का लिंक यहाँ पे लिखा हुआ देखो, जैसे मैंने इन्होंने मॉक टेस्ट का लिंक जो है एक्टिवेट करने की बात करी थी 9 को, आज 10 हो गया है हालांकि, बट अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है। मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप पहली बार है उससे पहले चैनल पे, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देता रहूंगा जिससे आपको
काफी हेल्प मिलेगी आने वाले बाकी एग्जाम्स में भी, राइट। तो आप जैसे ही इसका लिंक मिलता है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप वहां से डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। आपको मैं डीडीए का जो ऑफिशियल लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, राइट। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग एग्जाम स्टार। प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन प्रैक्टिस करते रहिए अच्छे से, राइट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।